से मन की प्रेम के सारे रूप सजना प्रेम चेत की कभी चांदनी कभी चेत की धूप में सजना किसको पता किसको पता ये गीत है धड़कन में हर मोड़ पे जीवन में तुम देना साथ मेरा तुम देना साथ मेरा उस दिन मैं पहाड़ी से फिसल कर कई दिनों तक हॉस्पिटल में बेहोश पड़ा रहा और जब मुझे होश आया तो जसविंदर शादी कर चुकी थी। तुम नहीं जानते कि सुनकर मेरे दिल पर क्या बीती थी। होश आते ही सबसे पहले मेरी जुबान पर जसविंदर का तुम्हारी मां का नाम आया था। तुम्हारी मां का समझे तुम वेल डन ऑफिसर वेल डन। जवाब नहीं है आपकी समझ का। अच्छी कहानी गढ़ी है अपना बचाव करने के लिए। कहानी अब ये कहानी है या हकीकत इस बात का फैसला तुम इसी बात से कर लो कि मैंने आज तक शादी नहीं की। मैंने आज तक शादी नहीं की। जिस दिल में जसविंदर को बसाया था उस दिल में किसी और के लिए कोई जगह नहीं थी। और अगर तुम्हें अभी भी लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूं तो देखो मेरे नासुओं को तो छोटे नहीं है। खोल दे बेटा अगर तुम और सच्चाई जानना चाहते हो तो मेरी बेबी से मिलो। वो तुम्हारी दादी भी है। वो तुम्हें बताएगी कि जसविंदर के बिना मैं कैसे जी रहा हूं। कितनी रातें मैंने जाग जाग के काटी हैं, कितने आंसू बहाए हैं। वक्त ने मेरे साथ खिलवाड़ किया वरना मेरा प्यार कोई खिलवाड़ नहीं था, तफरी नहीं थी।
के बच्चे। संभालो तुम्हारी मां तुम्हारा इंतजार कर रही है, वो तुम्हारे बिना मर जाएगी बेटा, तुम्हें बचाने के लिए, तुम्हें बचाने के लिए उसने मंजीत से शादी कर ली, वरना वो वो मेरा इंतजार करती थी। जाओ गुल्डी, जाओ। उसने सिर्फ तुम्हारे लिए अपने प्यार की कुर्बानी दी है, सिर्फ तुम्हारे लिए। जाओ बेटा, जाओ जाओ। खबरदार जो मुझे बेटा का, आप मेरी मां नहीं हो सकती। जिस मां को मैंने देवी समझ के जिंदगी भर पूजा, वो कुछ और निकली।
मुझे नहीं मालूम था बुरी नजर से बचाने के लिए काला टीका लगाने वाला हाथ मेरे माथे पर जिंदगी भर का कलंक लगा चुका है। मुझे पैदा होते ही क्यों नहीं मार दिया मोहम्मद? मेरा कलंक क्यों नहीं गोद दिया? डॉक्टर मोनी, मेरी बात तो सुनो। छोड़ो मुझे मोहम्मद, काश मुझे मौत आ जाए। गोने रुक जाओ गोने। माफ कर दे गोल्डी, मैं तुम्हारी गुनहगार हूं। काश ये बात तुम्हें लोगों से नहीं मुझसे पता चली होती। गॉड, क्या हो रहा है मेरे साथ? गोल्डी कहाँ चले गए तुम अपनी माँ को छोड़कर? गोल्डी, सॉरी मॉम। गोल्डी, गोल्डी, थैंक गॉड तुम आ गए बेटा। सॉरी मॉम, प्लीज फॉरगिव मी। तुम कहां चले गए थे गोल्ड? प्लीज फॉरगिव मी मॉम, मैंने बिना सोचे समझे आपको न जाने क्या क्या कह दिया। प्लीज फॉरगिव मी, मैंने बिना पूरी बात सुने आप पर क्या क्या इल्जाम लगाए। सॉरी मॉम। नहीं गोल्डी, सॉरी तो मुझे कहना चाहिए। मुझे ये बात तुमसे नहीं छुपानी चाहिए। हो सके तो मुझे माफ कर देना बेटा। नहीं मॉम, बदनसीब तो मैं हूं, आपको मेरी वजह से क्या कुछ नहीं करना पड़ा मॉम। और मैंने आप पर शक किया, आप पर, आपने मेरे लिए क्या कुछ नहीं किया मॉम। मैं बहुत बुरा हूं मॉम, मैंने आपको इतना बुरा भला कहा, आपसे बदतमीजी की, फिर भी आपको मुझसे कोई शिकायत नहीं है। मां क्या होती है ये मैं आज जान पाया हूं। किसी ने सच्ची कहा, पूत कपूत हो सकता है पर माता को माता नहीं होती। गोल्डी, मैं तुम्हें सब कुछ बता देना चाहती थी बेटा, पर मुझे कभी मौका ही नहीं मिला। और मैं
तुझे खोना नहीं चाहते थे। अगर मैं तुझे बताती भी तो क्या बताती कि तुम्हारा बाप कौन है, कहाँ है। इसीलिए मैं टालती रही, पर मुझे क्या पता था कि वक्त मुझे ऐसी जगह पर लाकर खड़ा करेगा जहां तुम्हारा असली बाप होगा। और मैं फिर से डर गई और मैं चाह कर भी तुम्हें कुछ ना बता सकी। मेरे तो समझ में नहीं आ रहा था कि मैं तुम्हें कैसे बताऊं कि सच्चाई क्या है। नहीं बाप, नहीं बाप, अब आपको रोने की जरूरत नहीं है, मुझे सारी सच्चाई पता चल चुकी है और मुझे कोई दुख नहीं है मां, बल्कि मुझे फक्र है आप पर कि मुझे आप जैसी मां मिली है। मुझे फक्र है आप पर कि मुझे आप जैसी मां मिली है। I'm proud of you, mom. I'm proud of you. Thank you, Goldie. Thank you, बेटा। तुम्हारी जगह कोई और होता मुझे समझ ही नहीं पाता। लेकिन तुम तो बहुत समझदार हो, बहुत समझदार हो बेटा। थैंक यू सो मच। मुझे भी फक्र है कि तुम मेरी बेटी हो। मैं अभी डैड से मिल के आ रहा हूं। तो क्या तुम्हें उनके बारे में पता चल गया? हाँ, मैंने आपको बताया ना, मुझे सब कुछ पता चल गया। और मुझे किसी बात का दुख नहीं है मां, कोई दुख नहीं।